गल सुन सोनिए, शेर दी शेरनी है, डर के नहीं रहना। बस मैं गया ते आया, ख्याल रखी आपदा। चलो भी चल पेशिया कटरी तेरे जट दी, सजा 20 साली होनी कट्टो कटनी। 20 साली होनी कट्टो कटनी। चल पेशिया कटरी तेरे जट दी सजा। वालेकुम सी क्या हाल है। आज का व्लॉग सी अपने इलाके का है, तो आपको इंशाल्लाह ताला अपने इलाका दिखवेने। माहौल चेक करो, या सारी संगाती को लाइक करो, सब्सक्राइब करो। अगले व्लॉग के नेक्स्ट वीडियो तो आपको दिखवेने।